हेलो दोस्तों, वंस अगेन वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है चौखम आइटन और ये चैनल नया खोला गया है। प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना। सो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग को दुनिया की खूबसूरत नेचर फोटोज़ दिखाने जा रहा हूँ। अगर मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना। थैंक यू दोस्तों। ये खूबसूरत तस्वीरें जो मैंने खुद तो खिंचा नहीं है, पर फिर भी बहुत मुश्किल से मेहनत से इसको ढूंढ के निकला हूँ। सो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना दोस्तों। और दोस्तों, इनमें से कौन सी तस्वीरें आप लोग को सबसे अच्छा लगा, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में हमको बोल देना। So once again, thanks for watching. Please like, comment and share जरूर करना।